सब्सक्राइब बटन को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को नपा दें आइंदा आने वाली वीडियो को देखने के लिए। हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है। एफ&डी t60x मॉडल t60x मॉडल एफ&डी, ये स्पेसिफिकेशन लिखी गई है, देख सकते हैं आप स्पेसिफिकेशन। ठीक है, चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं ये क्या है चीज़ इसमें। चलिए थोड़ा सा सामान भी इसमें है, माइक और साथ में है माइक और साथ में रिमोट वगैरह है। सेल वगैरह इसमें डालने पड़ेंगे, इसमें अंदर ही सेल वगैरह दिए हैं, साथ में केबल वगैरह दी है साथ में कनेक्ट करने के लिए। तो चलिए इसमें इन बुफरों को डब्बे से निकालता हूँ और कैमरा पकड़ो, ये निकालते हैं। ये इसके बूफर हैं, चले इनसे पन्नी उतारते हैं अभी शॉपर। जी दोस्तों, एफ&डी के t60x मॉडल जो भी हमने अनबॉक्स किए हैं और आप देख सकते हैं इनकी शानदार लुक ब्लैक कलर में, और ये ब्राउन कलर वुड कलर में आते हैं, यानी कि लकड़ी कलर में और ब्लैक कलर में। और अभी हम इस पर साउंड टेस्टिंग करते हैं। ये इसके साइड वाले 8 इंच के बेसर दोनों साइडों पे हैं, दिए हुए हैं, इस वाली साइड पे भी। इसको आप देख सकते हैं, इंतहाई सॉफ्ट एंड बेस किस्म के हैं ये। अब इसको चला के चेक करते हैं। You are listening to a DJ Pyro mix. Checking the bang, smoking the air like Lee Burns. Running this shit like he mundane. Pull out my dick and just be on flames. She on wine, but she ain't what I be on. I'm beyond. You pee on, you pee on for eons. I'm in my prime like Dion. I'ma shine like neon. I'm aligned like neon. But I'm about to ball. That is all I know of. I don't have to show y'all. I like to show off.